पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। सांस रुकी तेरे दर्शन को ना दुनिया में मेरा लगता मन, शबरी बन के बैठा हूँ मेरा श्री राम में अटका मन। बेकरार मेरे